plus 1.46 inch AMOLED display, always on display with Bluetooth callings, rugged build, स्मार्ट वॉच ब्लैक स्ट्रैप के साथ। दोस्तों ये बहुत ही प्रीमियम है, लुक वाइज बेटर है और एमोलेड के साथ है दोस्तों। ब्लैक, ब्लू और ग्रे कलर में है, अवेलेबल है। तो दोस्तों ये रगड वॉच है, बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, स्पोर्ट्स डिज़ाइन है, 7 डेज बैटरी बैकअप के साथ, 1.46 इंचेस एमोलेड डिस्प्ले, नॉइस फिट ऐप ट्रैक और प्रोग्रेस 130 प्लस स्पोर्ट्स मोड्स, टच स्क्रीन, फिटनेस, आउटडोर, बैटरी लाइफ अप टू 7 डेज। दोस्तों काफ़ी बेटर है। तो और लुक वाइज तो बहुत ही प्रीमियम है। तो दोस्तों इसे अवश्य बाय करें और एक बार मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। तो थैंक यू दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।